जादुई दर्पण तुम मुझे दिखाओ मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। अरे वाह, मैं तो बड़ा होके डॉक्टर बनूंगा। जादुई दर्पण मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। अरे वाह, मैं तो बड़ा होके पुलिस बनूंगा। अब मैं देखता हूँ जादुई दर्पण मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। मुंटू रुको रुको, तुम्हें अभी बताता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार। जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो। ये क्या, मैं क्या बड़ा होके भिखारी बन जाऊंगा।